हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है सोयब। आप देख रहे हैं शर पे। तो फ्रेंड, आज मेरे पास सैमसंग का मॉडल आया हुआ है कीपैड फ़ोन। तो फ्रेंड, इसका जो प्रॉब्लम है कस्टमर ने बताया, इसका रिसीवर का प्रॉब्लम है। तो फ्रेंड, मैं आप लोगों को एक बार सामने लेके सुना रहा हूँ। तो फ्रेंड, आप लोगों को सुनाई दे रहा है या नहीं होगा मुझे पता नहीं। मैं कोशिश करता हूँ आप लोगों को सुनाने का। तो ये लाउड स्पीकर पे था फ़ोन। तो मैं फ्रेंड फ़ोन को पहले खोल लेता हूँ। ठीक है, पहले फ़ोन को मैं फटाक से खोल लेता हूँ। उसके बाद इसका रिसीवर मुझे चेंज करना है, तो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। ठीक है, और एक बात फ्रेंड, मेरा वीडियो थोड़ा क्लियर नहीं आ रहा है क्योंकि मेरा सेटअप थोड़ा अभी तक ठीक ठाक नहीं हुआ। तो फ्रेंड, इसके लिए मैं आप लोगों से दिल से सॉरी बोलना चाहता हूँ। तो फ्रेंड, मैं आप लोगों को इसका जो तीनों साइड स्क्रू है तो उसको हटा देता हूँ जल्द से जल्द। और उसके साथ मैं आप लोगों को ये भी बताना चाहता हूँ फ्रेंड, ये मेरा न्यू यूट्यूब चैनल है। तो वीडियो अच्छे लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करना और कमेंट करके बताना कैसा हुआ वीडियो। तो फ्रेंड, मैं मेरा यूट्यूब चैनल पे अभी तक फिलहाल 2 3 4 वीडियो डाला हूँ। तो आप लोगों का प्यार और भी मिलेगा तो और भी वीडियो डालूँगा। तो मैं ज़्यादा बात नहीं करूँगा, इसको फटक से रिमूव कर लेता हूँ। रिमूव करने के बाद आप लोगों के साथ फिर से मैं आता हूँ। तो फ्रेंड, मेरे पास ऐसे सैमसंग का एक मॉडल है, तो उसका रिसीवर है, मैं उससे खोल के इस पर लगाऊंगा। ठीक है फ्रेंड, इसका जो रिसीवर है देखो फ्रेंड, मेरे पास और एक मॉडल है, सेम टू सेम मॉडल है। और ये मॉडल का मैं रिसीवर खोल के इस पर लगाऊंगा और इसका रिसीवर रिमूव कर दूंगा। ठीक है फ्रेंड, मैं आप लोगों को फिर वो बोर्ड आई देखिए फ्रेंड। ठीक है ना, इसका रिसीवर मैं अभी फ़िलहाल खोल के इस पे डाल दूँगा। तो फ्रेंड, मेरे पास अभी ये थोड़ा स्टॉक नहीं था, ख़त्म हो चुका। तो एक कस्टमर ने मुझे ये भी रिपेयर में दिए थे, इसका दूसरा प्रॉब्लम है, मगर वो मैं उसको मार्केट से नया लेके आके लगा दूँगा। मगर अभी मेरे पास फिलहाल नहीं है, ये अर्जेंट में मैंने आप लोगों को दिखाया है। ठीक है, तो आप लोग अंत तक देखिए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर जरूर करना। और अभी कुछ नहीं बोलूँगा, सिर्फ एक बात बोलूँगा, वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करना। क्योंकि फिर मैं एक वीडियो बनाता हूँ, बहुत मेहनत होती है इसको वीडियो एडिट करने के लिए। मैं नहीं कर सकता एडिट मत तभी भी, मगर बहुत दिक्कत होती है फ्रेंड। तो आप लोगों का ये प्यार हमेशा साथ चाहिए मुझे।